फ्रेंड्स, राम राम सभी को। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और हम सब भी ठीक हैं। स्वागत है आपका फिर से एक नए व्लॉग पे। और अभी सुबह सुबह का टाइम हुआ, सुबह के 9 बजे हैं और आज फिर इतनी धुंध पड़ रही, इतनी ठंड कर रखी है। आराम में हवा चल रही है, बिल्कुल ठंडी ठंडी और बिल्कुल धूप निकलने के कोई आसार नहीं, पर निकल जाती है। सुबह तो ऐसा लगता है कि निकलेगी नहीं, मतलब हल्की हल्की धूप तो फिर भी निकल ही आती है। बेशक ये लगता है सुबह की नहीं निकलेगी, आज भी ऐसा ही लग रहा है। तो मेरी चल रही है यहाँ मॉर्निंग वॉक, घूम लेती हूँ थोड़ा थोड़ा इधर। और मम्मी अभी दुकान पे गई है एप्पल लेने के लिए, और साथ में ही मैंने बोल दिया ब्रेड भी ले आना दुकान से, क्योंकि आज मैं बनाऊँगी सैंडविच। कल जो सब्ज़ी बनाई थी ना ब्रोकली की, तो वो बच गई थी, तो सुमित ने शाम को ही बोल दिया था, बचा ली थी, बच क्या गई थी, बचा लेते हैं सुमित कि मैं इनकी सैंडविच खाऊंगा। सैंडविच में ज़्यादा टेस्टी लगती है ना, तो उसी के सैंडविच बनाऊंगी। पहले मैं थोड़ी सी अपनी वॉक कर लेती हूँ, फिर खाना बनाने लगूंगी, नाश्ता बनाने। और ये देखो कैसा मौसम हो रखा, कितनी धुंध है ना। और 9 बजे ये हाल है, तो 9 बजे तो ऐसा लग रहा है धूप निकलेगी नहीं, इतनी धुंध है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और जब मैं बाहर निकली ना, ऐसे मुंह पे ठंडी ठंडी हवा लग रही, तो बहुत ज़्यादा ठंड कर रखी है। मेरे को तो ये लग रहा है सबसे ज़्यादा ठंड अब की बार है, पता नहीं मेरे को ही लग रहा है या सच में ही है। और मम्मी है ना सुबह सुबह सेब खरीदने गई थी, कई दिन से हमारी सेब खत्म हो रखी थी, बस खरीद के ही नहीं ला रहे थे। और आज भी मम्मी खरीदने गई ना यही हमारी पास वाली दुकान पे, तो वो कच्चे वाली जो कच्ची कच्ची सेब होती है ना, टाइट टाइट सी, तो वो थी। तो फिर वो मम्मी को पसंद नहीं, वैसे भी नहीं खाई जाती, मीठी भी नहीं निकलती वो, तो मम्मी वो तो लेके नहीं आई। दुकान वाला बोला ये बेर ले लो, बेर भी सेब वो जैसे ही मीठे हैं, तो मम्मी बेर ले आई है। वैसे तो देखने में बड़े सुंदर हैं, मोटे मोटे हैं, पर अभी मैं धो के और खा के देखती हूँ। और जब मैंने खा के देखे ना, तो इतने मीठे नहीं थे, मतलब ठीक ठीक थे, काम चला हूँ। मैं तो फिर भी 3-4 खा गई, और इतने बड़े बड़े थे ना, 3-4 में ही पेट भर गया। मम्मी ने तो फिर भी 1-2 ही बेर खाया था। और इस सीज़न के हमने पहली बार बेर खरीदे हैं। वैसे तो हम बेर है ना खरीद के कम ही खाते हैं। पहले गांव में थी वही, हमारे खेत में बड़बेरी थी, इतने मोटे और मीठे बेर लगते थे उस पे, उसके बेर बड़े टेस्टी लगते थे। और बेर खाने के बाद फिर मैं लग गई थी मक्खन निकालने। वहाँ नाश्ता तो बाद में ही बनाऊंगी, पहले मक्खन निकाल लेती हूँ, क्योंकि है ना हमारा घी खत्म हो रखा था। पहले भी मैंने मलाई का मक्खन निकाला था ना, तो उसका घी नहीं बनाया, ऐसे के ऐसे फ्रिज में रख दिया था कटोरा भर के। मैं अगली बार मक्खन निकालूंगी तो साथ में घी बना लूंगी उसका। तो उस दिन वाला भी और आज वाला भी मक्खन अभी कढ़ाई में डाल के घी बना रही हूँ मैं इसका। और मक्खन है ना कई दिन का हो ना, तो उसका घी भी जल्दी ही बन जाता है। ये देखो मेरे को थोड़ी सी देरी हुई है रखे हुए, अभी घी बनना शुरू हो गया है। बस इसको 10-15 मिनट और पकाऊंगी तो इतने में घी बन जाएगा। और घी है ना मेरे को अभी वो बनाने हैं ना, सैंडविच बनाने हैं नाश्ते में, तो उसमें भी घी की ज़रूरत थी, तो इसलिए भी मैंने पहले घी निकाला है और उसके बाद फिर नाश्ता बनाऊंगी। और आज मैं सैंडविच बना रही हूँ, तो उनमें मेरे को म्यूनीज की भी ज़रूरत थी, और म्यूनीज हमारा पिछली बार बिल्कुल ही ख़त्म हो गया था और मैं बताना भूल गई। तो अभी जब सैंडविच बनाने लगी ना, तब मेरे को याद आया कि म्यूनीज तो रखा ख़त्म। फिर मैंने तभी के तभी मम्मी को बोला माँ जोपैटो से ऑर्डर कर लो, क्योंकि वो तो 10 मिनट में ही दे के चले जाते, कुछ भी सामान ख़त्म हो हम तभी के तभी मंगा लेते हैं। और अकेला म्यूनीज तो क्या मंगाते, और अकेला म्यूनीज दे के भी नहीं जाएंगे, मतलब इतना 4-5 आइटम तो होने ही चाहिए, तभी ये दे के जाते हैं ऑर्डर। तो उसके साथ हमने जो मतलब थोड़ी बहुत चीज़ बची थी तो वो भी मंगा ली, थोड़ी बहुत रह रही थी जो इसकी ज़रूरत थी, तो वो भी सामान मंगा लिया है। और अभी जोपैटो वाला भैया आ गए थे देने के लिए, और अब की बार तो वो बैग नहीं लेके आए, वो थैला सा लेके आते हैं जोपैटो का। अब की बार तो ये अपना बैग लेके आए हैं, और ये भी वापस ले लिया सामान दे के। और अभी मैं सारे सामान की मैं गिनती कर रही हूँ कितने आइटम है, टोटल 9 आइटम थे। 9 आइटम है ना पे? 9 है, नमकीन के पैकेट 2 है, फिर भी 9 ही है। और मेरा घी भी बन गया है, म्यूनीज भी आ गए हैं, और अभी मैं सैंडविच बना लेती हूँ। और है ना जो शाम की बची हुई सब्जी थी ना, वो थोड़ी थी, तो उसमें मैंने 1 प्याज छोटा सा, 1 टमाटर और थोड़ा सा खीरा भी काट के मिला लिया है। और ये देखो घी भी बन के रेडी हो गया, और साथ में मैंने चाय भी चढ़ा दी है, तो चाय के साथ ही हम सैंडविच खाएंगे। और अभी घी को है ना छान लेती हूँ, क्योंकि जो ये नीचे जम गया है, ये जो खोआ सा था ये नीचे जम गया है, तो घी को भी मैंने छान लिया है। और अभी सैंडविच बनाने शुरू कर दिए हैं। आ जाओ आप सब भी खा लो गर्मा गर्म सैंडविच और साथ में गर्मा गर्म चाय। और ये देखो घी कितना बढ़िया निकला है ना। तो पिछले बार का भी मक्खन था और अब की बार का भी मक्खन था, तो 1 किलो घी निकल गया है दोनों बार का मिला के। और आज दोपहर में बनाई मैंने शकरकंदी। मम्मी पहले लेके आई थी ना, 2-3 किलो शकरकंदी लेके आई थी, तो उनमें से आधी तो मैंने पहले बना दी थी और आधी आज बनाई है उसी तरीके से। सच में बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनती है ऐसे कपड़ा ढक के। तो अभी पक गई हैं, अभी हम खाएंगे गर्मा गर्म। इतनी गर्म थी ना, अभी तो थोड़ी देर ठंडी करके और तब खानी पड़ेंगी। अभी तक इसमें भाप उठ रही
रही है। ये देखो, मम्मी को दे देती हूँ पहले। लो खा लो। कोई भी मेरा केस लेने के लिए तैयार नहीं है। अब गरम है। और अब ये है ना, मैं आपको वो सूट दिखाऊं जो कल रितु देख रही थी। कल वाली वीडियो पे कमेंट आया था ना कि जो रितु सूट देख रही थी वो वाले सूट भी दिखा देना एक बार। तो मैंने सोचा चलो दिखा देती हूँ। एक तो ले गई रितु, मतलब आंटी के लिए लेके गई है, कृष्णा आंटी के लिए। तो देखते हैं उनको पसंद आएगा या नहीं आएगा। लेके तो चली गई, तो मैं दिखाती हूँ कौन सा आंटी के लिए लेके गई है और कौन से और सूट देख रही थी। एक दो दिखा देती हूँ। तो ये देखो, एक तो ये सूट है, ये तो मेरे को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है और इसका कलर बहुत प्यारा है। लाइट पिंक सा पीच सा कलर है। और ये बस इस पे काम तो थोड़ा सा ही है, सिंपल सोबर सा सूट है। ये गले पे है और नीचे है। और इसकी चुन्नी बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। ये देखो चुन्नी कितनी प्यारी, इसका दुपट्टा कितना सुंदर है ना। तो ये मेरे को भी बहुत अच्छा लग रहा था और रितु को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया था। पर रितु के पास ये वाला कलर है, कई सारे कलर हो रखे हैं। और उसके पास अभी सूट बहुत सारे थे, तो उसने अपने लिए नहीं लेना था, आंटी के लिए लेना था। तो आंटी के लिए लेके चली गई। और एक ये वाला सूट देख रही थी, ये भी बहुत ही सुंदर है और सिंपल सोबर सा एकदम। और इसका कलर देखो कितना प्यारा है ना, ये वाला। और इसकी चुन्नी भी थोड़ी हैवी है, चुन्नी पे भी वर्क है। ये देखो ऐसा ऐसा वर्क है पूरी चुन्नी पे। पूरे खोल के नहीं दिखा रही, नहीं फिर मेरे को तय करनी पड़ेगी। तय करने का बहुत बड़ा झंझट है। और एक ये वाला बनारसी सूट देखो, इस सूट का दूसरा कलर आंटी जी के लिए लेके गई है। वो था पिंक कलर, लाइट पिंक कलर, मतलब ऐसा ऐसा कलर इस सूट में था। तो वो लेके गई है रितु आंटी जी के लिए। और इसकी चुन्नी भी हैवी है, पूरी पे सीक्वेंस वर्क है, प्रिंटेड है। तो पूरा बनारसी काम है इस पर। तो ये भी बहुत ज़्यादा सुंदर है। और एक रितु को है ना ये वाला भी पसंद आया था, ये वाला सूट क्रेप का है। ये ऑल ओवर 5 मीटर है। और इस पे मतलब पोंचे पे बाजू पे वर्क है, जैसा ये यहाँ हो रखा ना, ऐसा ही पोंचे बाजू पे वर्क है। ये गले पे काम है और की प्लेन चुन्नी है प्योर की। तो ये भी रितु को बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था इसका। तो इसका कलर बहुत ही सुंदर है। तो एक ये सूट पसंद आया था रितु को, पर उसे अभी खरीदने नहीं थे। और उसने एक आध सूट और देखे थे, जैसे कि ये वाला, ये भी पूरा हैवी है। और ये ऑरेंज कलर तो आजकल चला हुआ है। तो ये सूट भी देखे थे उसने, कई सारे देखे थे। तो अभी मेरे को ज़्यादा याद भी नहीं आ रहे कौन कौन से सूट थे। जो याद थे वो मैंने दिखाई दिया आपको। क्या हो गया? मैं तो पता नहीं क्या आ गया, इतना सा कतार रही है। हाँ ऐसा ही लग रहा था, कुछ लड़ाई होगी। कर दिया साफ मन तो उसने, ईंट लगा दी जब भी लड़ाई हो रही है। और अभी मैं आई हूँ आंटी के घर। आंटी बात की तैयारी कर रही है, अभी फरवरी में शादी। चलो आंटी चलो, मैं तो अभी चल पड़ी सीतावड़ी खाना बनाना है, खाने का टाइम कल आऊंगे। कल सारी तैयारी करवा देंगे आंटी। बात है आंटी का, तो बात की तैयारी शुरू हो गई है। पन्नी लाओगी? पैकिंग पन्नी? हाँ सूट वाली। सूट वाली ठीक है। अब एक आधी पैंट शर्ट की, 2 पैंट शर्ट की। ठीक है ठीक है, कल आ जाऊंगे मैं और मम्मी शाम के टाइम। सारी तैयारी करवा देंगे बात की। वैसे सही है, इस कमरे में एक मुझे क्या है, जब सारा सामान भूल लोगे भी नहीं है ना, सारा एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। ठीक है, ये सही करा। नहीं जगह जगह रखा रहे ना, फिर तो भूल जावा आधा कहीं आधा कहीं। चलो अभी मैं चलती हूँ, बना लेती हूँ खाना। और अभी मैं आंटी के यहाँ आई थी, आंटी का कुछ सामान रखवाना था, तो ज़्यादा सामान था तो मैं आ गई रखवाने के लिए। और अभी मैं वापस जा रही हूँ घर, खाना बनाना है मेरे को। और अभी आ गए थे हमारा गीजर ठीक करने वाले, मतलब किचन वाला गीजर। अब की बार सर्दियों में मैंने इसका पानी यूज नहीं किया। खुल गया ये पेच में तो निकाल ले, इसने पेच में तो निकाल ले, ऊपर ऊपर कर दे, ऊपर कर दे ना, इसने ऊपर से निकल जाएगा। अरे फिर ये बंद ना रहा ना, मैं और बर्तन रखूंगी टूट जाएगा, इन्हें निकाल ले दे। हाँ निकाल ही दे, कोई नहीं फिर लगा लेंगे जब ये लग जाएगा। उधर रख देना, इधर कहाँ रखेगा। बहुत ही मतलब बिल्कुल कम निकलता था, तो बर्तन ऐसे ही ठंडे पानी में धो रही थी मैं।
तो आज ठीक करने वाले आ गए, तो आज तो ठीक हो ही जाएगा। अब गर्म पानी में बर्तन धोऊंगी। और ये देखो, ये निकला हमारे गीजर से, यही पानी को रोक रहा था, बिल्कुल पानी नहीं आने दे रहा था इतना सारा। और बालू मिट्टी भी, मतलब जो हम नल का चलाते हैं समर्सिबल, तो स्टार्टिंग में थोड़ी मोड़ी तो मिट्टी आती है, तो वो गीजर में जमा हो गई थी। और साथ में ये तो बहुत ज़्यादा है, ये गर्म पानी का हो जाता है ना, तो ये वाला है, तो ये निकाला, अभी कितना सारा निकला है। और मम्मी शादी में गीतों में जाती थी ना, तो वहाँ से ये फ्रूटी लेके आई है, एक ही रखी थी, मैं चलो इसको पी के ख़त्म कर देती हूँ, रोज़ आके अड़ती है, तो आज मैं इसको पीने लगी। और तो कोई पीता है ना, सुमित ना मम्मी, मेरे को ही ख़त्म करनी पड़ती है। चलो तो अब इस व्लॉग का यहीं एंड कर लेते हैं और मिलते हैं आगे एक और नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।